नमस्ते एवरीवन, वेलकम टू लर्नश्योर। कल जो मैंने आपको वीडियो दी थी टाइपिंग स्पीड के ऊपर, उसमें मैंने आपको बताया था जब आप टाइपिंग स्पीड को स्टार्टिंग से ही बहुत स्पीड से प्रेस करेंगे बटन को और बहुत स्पीडली चलेंगे तो जो आपकी स्पीड तो शायद ज़्यादा आ जाएगी बट एक्यूरेसी मेंटेन नहीं होगी बच्चों। ठीक है, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी अगर हम स्लो स्टार्ट करेंगे और बाद में स्पीड को बढ़ाएंगे तब भी हमारी वही स्पीड आसपास पहुंचेंगे, बट उसका एडवांटेज ये होगा कि जो आपकी एरर्स हैं वो कम हो जाएंगे बच्चों। ठीक है, तो स्टार्ट करते कोई भी रैंडम टेस्ट, जैसे मैंने यहाँ ले लिया, कल मैंने अलग लिया था, आज ले रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, तो स्टार्ट करते 2 मिनट के टेस्ट को। आज हम स्लो स्टार्ट करके फिर आगे बढ़ेंगे बच्चों। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट। देखो बच्चों, आज की जो मेरी स्पीड है वो 65 वर्ड पर मिनट है और जो मेरी एक्यूरेसी है वो 97 मेंटेन होगी और जो मेरी नेट स्पीड है दैट इज 64। तो अगर आप इस तरीके से देखो, जब भी स्लो स्टार्ट करेंगे तो देखिए कल मेरी स्पीड ज़्यादा थी बट मेरी एक्यूरेसी कम थी, बट जैसे ही मैंने स्पीड को थोड़ा स्लो स्टार्ट किया और आगे मैंने स्पीड बढ़ाई तो मेरी एक्यूरेसी मेंटेन होगी जो मुझे मेंटेन करनी है बच्चे। ठीक है बच्चों, तो जब भी टाइपिंग करेंगे तो स्लो स्टार्ट करेंगे, धीरे धीरे फिर बढ़ाएंगे बच्चों। ठीक है, तो इसी तरीके से सारे टिप्स मैं आपको देता रहूँगा। ज्वाइन कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल। थैंक यू सो मच।